अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज हम आपको हिचकियों के आने की वजह और इससे फौरी निजात हासिल करने के आसान टोटके बताएंगे। हिचकी कहीं भी और कभी भी आ सकती है। हिचकी को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, लेकिन कई बार मुश्किल को रोक पाना भी काफ़ी मुश्किल हो जाता है। हिचकी से निजात पाने के लिए मुनासिब इलाज के बजाय देसी टोटके ज़्यादा मशहूर हैं। दोस्तों, वीडियो में कुछ देसी टोटके बताए जाएंगे जिनके ज़रिए आप हिचकी को रोकने की कोशिश कर सकते हैं। वैसे पहले तो बताएं, क्या आप अक्सर हिचकियों के शिकार होते हैं? अगर इन्हें रोकने के लिए परेशान होते हैं, अगर हाँ तो ये ट्रिक्स आजमा कर देखें। नंबर 1 पर है सफ़ेद चीनी। अपनी ज़ुबान के नीचे चीनी रखें और साथ एक गिलास पानी पी लें। नंबर 2 पानी आहिस्ता आहिस्ता और एक एक या दो दो घूंट पिएं। नंबर 3 अपनी उंगलियां कानों में डालें। देखने में ये एक अजीब टोटका लगता है, लेकिन दोस्तों इसकी वजह से आपको जल्द हिचकी से निजात मिल जाएगी। नंबर 4 पर है खट्टा खाएं। कुछ खट्टा खाएं। सिरके का 1 चम्मच आजमा कर देखें। इसका तरश जायका जिस्म के अंदर जाकर हिचकियों को रोक देगा। नंबर 5 पर है चॉकलेटी पाउडर। जब भी हिचकी के मसले से परेशान हो तो फौरी तौर पर चॉकलेट पाउडर का 1 चम्मच खा लें। इसे खाने से थोड़ी देर में आराम हो जाएगा। नंबर 5 पर है ठंडा पानी। बहुत ज़्यादा पानी पीने या पानी में बर्फ़ मिलाकर पीना भी हिचकी रोकने में मदद दे सकता है। दोस्तों, ठंडा पानी पेट की छली की खारिश को रोकता है, जो हिचकियों का बाइस बनती है। नंबर 7 पर है वर्जिश। हिचकियाँ दूर भगाने की एक आसान वर्जिश भी है। अगर आप अपने घुटनों को खींचकर सीने तक ले जाएं और कुछ देर तक इसी हालत में रहें तो हिचकियाँ गायब हो जाएंगी। नंबर 8 पर है डॉक्टरों का कहना है कि कान की लो को मसलना भी किसी और तरीके की निस्बत ज़्यादा कारगर साबित होता है, और ये सबसे आसान तरीका भी है। दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे तरीके जिससे आप अपनी हिचकी को घर पर भी आसानी से रोक सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और हेल्पफुल लगी हो तो अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। आखिर में हम आपसे एक गुजारिश करते हैं तो हमारा चैनल हेल्थ रूम चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोस।